ये जो तुम्हें लगता है कि पूरी दुनिया तुम्हारे प्यार के खिलाफ है, ये बहुत गलत लगता है, क्योंकि तुम्हारी फफूंद लगी गर्लफ्रेंड को कोई नहीं पूछ रहा है। नाक से ऐसे डायमंड निकाल के गोल गोल करती है वो। 2 दिन अपने गंदे कच्छे धुलवा दोगे, तीसरे दिन उसी कच्छे के नाड़े से गला घोट के तुम्हारी जान ले लेगी। और अपने आप को सोलमेट्स मत बुलाओ, बुलाओ राम मिलाई जोड़ी, एक अंधा एक कोढ़ी। और देखो, ज्यादा दिल लगी मत करो, नियति का हिस्सा है, कटता आया है, कटा है, कटेगा। बेरोजगारी गया, एक बुलडोजर आएगा, सारे सपने साफ करके दिल लगी की बत्ती बना देगा।